सो हेलो गाइस, वेलकम टू आर न्यू वीडियो। सो गाइस, इस वीडियो में हम ढूंढ रहे हैं जेरी को। जेरी कहाँ गई है? ये उसका घर है। तो गाइस, जेरी अपने घर में नहीं, मम्मी की गोदी में सोती है। इसको ऐसे सोना बहुत ही ज़्यादा पसंद है गाइस, क्योंकि इसको रात में बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है। हम लोग इसको कपड़े पहनाते हैं, बट ये फिर भी ज़िद करती है। इसको गोदी में सो रही अच्छा लगता है और बिल्कुल प्यार से, बिल्कुल अच्छे से सो जाती है। तो गाइस, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। बाय बाय।